का प्यार भरा नमस्कार। ये वही डीजे है जिसके आने के बाद बड़े से बड़े भूत प्रेत रहम की भीख मांगने लगते हैं। इस साउंड के भयंकर बेस से बड़े दानव लोग अपनी जान बचाकर भागते हैं। तो फिर एक नए अंदाज के साथ पेश है अयोध्या साउंड गढ़वा। द साउंड इंजीनियर राजा भाई एंड मिक्स बाय विवेक अंबेडकर नगर। जो आपके सामने खड़ा है, ये एक नाम नहीं, ये चलता फिरता भूकंप है जिसके आने से धरती कांपने लगे। समझ जाना, वो आ चुका है। तुम भीड़ में खड़े होकर खुद को शेर समझते हो, लेकिन मैं अकेला आया हूं जंगल का रूल बदलने। डीजे अयोध्या गढ़वा।